हूँ, जल्दी आ बेटा, पिज्जा आ गया देख। अब से वेट कर रहे थे ना, कितनी देर से आया है पिज्जा, है ना? आजा पिज्जा खाते हैं। हैं? ये पिज्जा वाले भैया ने क्या पिज्जा भेज दिया हमें? मैंने तो चीज वेज पिज्जा मंगाया था, ये क्या दे दिया इसने? तू फोन कर बेटा, तू फोन कर, अभी अभी कंप्लेंट करती हूँ उसकी। ना तो कोई चीज लगाई और ना ही कुछ, तो फोन कर उसे, तू अभी के अभी फोन कर बेटा उसे। मम्मी, आपने पिज्जा बॉक्स उल्टा खोला है, उसे सीधा खोलो तभी तो आपको दिखेगा। हाँ अच्छा है पिज्जा है, आजा खाते हैं, आजा।